Our group discussed the floods and floodplains, and we started with defining the plains, the formation, the way they cropped up, the way deforestation came up, and the way we occupied the floodplains for various ease of living in that area. And then later on, we started encroaching it. I mean, we're not happy with what all we had occupied already, but we started encroaching it, and then that has led to the deterioration of those plains. Traditionally, we were there on the banks of the rivers and lived there in harmony with it, because we knew that the river will bother us for about a fortnight, but then beyond that, it does not. So it's a compromise between the impacts of the river on the society there, and we enjoy life for rest of the year. For 11 months we are all right, and 1 month we face some problems. So that way, 1 minute, we knew how the state, the engineers and the contractors, how they were bought when it came to dealing with the rivers. And that birth took place on one day when the people might have approached the ruler to do something to save them from plains, from floods. And the state intervened with all its resources. The state might have given charge to somebody to look into the problem of the people and make solutions, and gave enough funds to this noble of the king, a group who will work up to the entire satisfaction of the engineer in charge. So the contractors, state, and the state and the engineers were born on one day. Sorry. And then lot many things we talked about, how the society came up, how it started intervening, how the migration took place, how the intervention took place during different historical periods, especially the British, and then followed by our own government after independence. The technical options that are available for taming the floods and improving the floodplains, quote unquote, whether the floodplains are improved or at least protected is debatable, which was discussed in our group. And many questions were raised about what is happening to the river at the moment. It was about the boundaries to which interventions can take place with the river. What should be the extent of intervention? How do we define it? We should also know the reaction of the people to these interventions. What are the technical options available? What are the non-technical options available? That is the living with floods and all. We didn't use that word, living with the floods. What happens to the rainfall changes in the recent past? That has been very much discussed about. Can we impose the former topo sheets with the current topo sheets as to what these interventions have, how they have affected the topography or the drainage pattern? Can we change it? Wherever, yeah. And then how the population density has changed in those areas. We normally maintain that the floodplains are the most occupied plains or occupied places in the country. And as we move away from the rivers and floods, the population density decreases. But even within the floodplains, there is a lot of changes observed, because the population keep on shifting from one place to the other just to temporarily to face the wrath of the river, and then they all come back. Then how these regulations, which the government intervenes or the establishment intervenes, how can we regulate it, how the people can react to it, and whether it is sporadic or it is general, those discussions came on us. And then the cultural background and what could be the macro interventions or the micro interventions. This is all discussed. We have put it in the paper, and that is all that I could say at the moment. Thank you,
The house is open for a brief discussion if you have something to add or comment on. मैं बोलता हूँ. Professor. Discussion. The great deal of discussion about the data availability with regard to floods, and for security reasons, I believe the data is not available, and particularly the data relating to velocity are not given. And for that reason, there was also good deal of discussion about the traditional knowledge available in the particular region. In fact, many people from that region were emphasizing that the traditional knowledge is just fantastic about, you know, in judging the flood, the velocity of the flood, and so on. And then people are really coping with that kind of information. So we thought that some kind of a good documentation on the traditional knowledge is necessary. Thank you. See, I think flood as an essential element of a healthy river. How and in what manner can we word this fact? While when we speak of flood in a river, it is normally today it is seen as a disaster coming forward, or there was disaster about to happen. But the fact that baad nadi ke bahut sare dharmo mein ek dharm baad ka roop lena bhi hai, to wo cheez kis roop mein hum सामने रखें, जिससे कि जो क्योंकि ऑल दिस हैज़ टू एंटर इनटू द चार्टर द रिवर इंडिया रिवर इंडिया चार्टर फॉर रिवर्स. तो बाढ़ नदी में बाढ़ आना नदी का एक धर्म है. उसको हम किस प्रकार से किन किन शब्दों में उसको हम इसमें रखें, वो अगर ग्रुप थोड़ा सा अटेम्प्ट करके दे सके तो वो बड़ा यूजफुल होगा. अमिशा जी, बहुत धन्यवाद. एक्चुअली हम लोगों ने बाढ़ को कई तरीके से डिफ़ाइन करने की कोशिश की अपने ग्रुप में, और वो ये हुआ कि हमारे पास पारंपरिक रूप में बाढ़ ही एक शब्द नहीं है फ्लड के लिए. जो फ्लड प्लेन्स की बात करते हैं, फ्लड्स की बात करते हैं, हमारे लिए एक शब्द नहीं है. हमारे पास बहुत से शब्द हैं जिस पर हम लोगों ने चर्चा की थी, और वो ये है कि पहली बाढ़ या पहला पानी जो आषाढ़स्य प्रथम दिवस है जिसकी हम लोग बात करते हैं, कि उसमें जब पानी बरसता है तो वो सारी धूप को, सारी मिट्टी को, बालू को, जितनी गर्द ज़मीन में रही होगी उस वक्त, उसको शांत करता है. वो पहला, वो चाहे कितना भी तेज़ हो, हम उसको बाढ़ नहीं मानते, वो उस मिट्टी को सेटल करने के लिए है. पानी का दूसरा दौर नदी का हमारी खेती के सोइंग ऑपरेशंस को, बीज डालने के लिए इस्तेमाल होता है. वो कितना भी पानी आ जाए, हम उसको बाढ़ नहीं गिनते. रोपनी के समय, ट्रांसप्लांटेशन के समय हमारे पास कितना भी पानी आ जाए, हम उसको बाढ़ नहीं गिनते. लेकिन जो चौथा पानी होता है, फोर्थ, जो कि हमारे गांव तक पहुंचता है या हमारे इलाके तक पहुंचता है, उसको हम बाढ़ कहते हैं. और वो बाढ़ के बारे में कहा जाता है कि वो बाढ़ हमेशा ढाई दिन की होती है. दुर्भाग्य से अब वो ढाई महीने की हो गई है. अब पानी हमारा ढाई दिन में नहीं जाता है. हम लोग ये भी कहते हैं कि वो जो बाढ़ आती है, पहला पानी जो आता है जो कि गाँव तक पहुँचता है, वो खूंटा देख करके भागता है, वापस लौट जाता है. जहाँ हम लोग जानवर बांधते हैं अपने, वो खूंटा, जो पहला खूंटा मिलता है, वो नदी उससे घबराती है, वो बाढ़ का पानी घबराता है और उसको छोड़ करके चला जाता है. वो बाढ़ शब्द इस्तेमाल करते हैं. एक शब्द हम लोगों ने बोह इस्तेमाल किया कि जब वो पानी उससे ऊपर बढ़ जाए और हमारे घर के फर्श तक या प्लिंथ तक आ जाए, या कभी कभी खिड़की के लेवल तक कोशिश करे वहाँ जाने की, उसको हम लोग बोह कहते हैं. बोह, कि वो वहाँ तक गया. अगर वही पानी बढ़ता हुआ हमारी खिड़की के लेवल को पार कर जाए, और ग्रामीण भाषा में हम लोग वो शब्द इस्तेमाल करते हैं कि जब भैंस पानी में खड़ी रह करके हाथी के बराबर हो जाए, तो उसको हम लोग हुम्मा कहते हैं. हुम्मा आ गया. और फिर उसके बाद अगर
पानी छत करके ऊपर से निकल जाए और पानी के जो दिखाई पड़ता है चारों तरफ उसमें लहरें उठने लगें, ठीक उसी तरह से जैसे कि छोटी मोटी लहरें समुद्र के किनारे उठती हैं, उसको हम लोग साह बोलते हैं। तो बाढ़, बोह, साह, हुम्मा, साह और आखिर में प्रलय, पांच वैरायटीज़ हैं हमारे पास बाढ़ की, जिसके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया। ये भी होता है कि कोई भी आदमी अपने जीवन में दो बार साह नहीं देख सकता, वो मोर देन 100 ईयर्स की इवेंट होती है। और उस डेफिनेशन के बाद फिर हमारे प्रेस्क्रिप्शंस हैं कि किस परिस्थिति में क्या क्या करना चाहिए, ये सारे चर्चे हुए हैं। तो हम लोग समझते हैं कि इसको हम लोग लिखित रूप में आपको दे सकेंगे फॉर वाइडर सर्कुलेशन, लेकिन चर्चा हम लोगों ने सारे विषयों पर किया था। बहुत धन्यवाद आपको याद दिलाने के लिए जी। ब्रजगोपाल जी, जी ने जितना बाढ़ के डिफरेंट रूपों को बताया उस पर मैं नहीं कहूँगा, वो एक क्या पुराना हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव और कल्चरल पर्सपेक्टिव है। यहाँ पर जो इकोसिस्टम में फ्लड और फ्लड प्लेन की बात रखी गई है, जिस संदर्भ में हमारे देश की कम से कम मॉनसूनल क्लाइमेट में रेनफॉल की इतनी अधिक वेरिएबिलिटी है, वो इतना ज़्यादा चेंज होता है कि गर्मी में या ड्राई सीजन में बिल्कुल ज़ीरो और एक दिन में बरसात में बहुत ज़्यादा पानी आ जाता है, तो हमारी नदियाँ उसको कैरी कर ही नहीं सकती और वो पानी अगल बगल फैल जाता है। अगर नदी में 2 महीने भी एक सा पानी चलता तो उसकी चैनल की चौड़ाई कुछ और होती, अगर वो पानी कम दिन चलता है तो उसकी चौड़ाई कम होती चली जाती है। लेकिन बाढ़ फिर तब आ जाती है, जिसको हम बाढ़ कहते हैं, जब एक दिन में या एक हफ्ते में पानी बहुत ज़्यादा ऊपर बढ़ गया और वो फैल गया, तो चैनल छोटी भी हो तब भी उसका फ्लड प्लेन जो डुबाव क्षेत्र है वो बहुत बड़ा हो जाता है। और अगर ये चीज़ बिल्कुल प्लेन में हो जहाँ पे कि ग्रेडियंट है ही नहीं, अगर हम 1 किलोमीटर जा रहे हैं नीचे नदी के साथ तो मुश्किल से 5 से 10 सेंटीमीटर का उसमें ढाल है, उस ढलान का कम होने का मतलब है कि अगर 5 सेंटीमीटर भी पानी ऊपर चढ़ गया तो 1 किलोमीटर वो लेटरली भी बढ़ सकता है, क्योंकि वहाँ केवल मैदान है, इसलिए वो बाढ़। और ये ज़रूरी है, अगर इतना नहीं होता, ये मैदान नहीं होता, तो वहाँ जैसा कि कहा गया वो रिपोर्ट में भी कि वो ग्राउंड वाटर रिचार्ज का फंक्शन नहीं करता। तो फ्लड प्लेन बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो हमारे देश में मॉनसूनल वेरिएबिलिटी है, उसको हमें लाना है कि हम फ्लड्स को और फ्लड प्लेन को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी क्लाइमेट ऐसी है कि उसमें वो होगा ही। बहुत धन्यवाद प्रोफेसर। मैं इसके बारे में थोड़ा चर्चा तो हम लोगों के यहाँ हुआ, बहुत ज़्यादा विशद तो नहीं हुआ, लेकिन हमने अपने फ्लड प्लेन्स को फ्लड कंट्रोल मेजर्स को लेकर के चौपट किया है। जब हमारा फ्लड प्लेन पहले था जहाँ कि हमारे पास 7 सेंटीमीटर या 5 सेंटीमीटर पर किलोमीटर का वो स्लोप हुआ करता था और वो पानी जितना बढ़ेगा उतने विस्तीर्ण इलाके पर जाएगा, उसकी वजह से फ्लड मॉडरेशन हुआ करता था, वहाँ की पानी की ज़रूरतें पूरी होती थी, वहाँ जो सिल्ट मिलती थी उसकी ज़रूरतें पूरी होती थी, ग्राउंड वाटर रिजुवेनेट होता था, वो सारी चीज़ें होती हैं। अब हम लोगों ने फ्लड कंट्रोल करके क्या किया कि सारी नदियों को बांध दिया कि उसको उसका पानी बाहर न जाने पाए, एज ए रिजल्ट उसके साथ जो फर्टिलाइजिंग सेट थी वो बाहर नहीं जाती, और अगर खुदा न खास्ता वो कभी टूट गया हुआ एम्बैंकमेंट, तो समझिए कि हमने 18 फुट का एम्बैंकमेंट बनाया, 20 फुट ऊंचा एम्बैंकमेंट बनाया, उसमें 6 फुट का फ्री बोर्ड दिया, फिर भी हमारे पास करीब 15 फीट डेप्थ ऑफ वाटर है जो कि पहले नहीं होती थी, उसके ऊपर 15 फुट है। तो वो जो बाढ़ अब आती है वो 15 फुट तोड़ करके आती, पहले जब नदी फ्लड प्लेन्स में आती थी तो वो धीरे धीरे बढ़ते हुए एनक्रोच करती थी और सबको समय मिलता था उसको रिएक्ट करने को और वो सब उसका स्वागत करते थे, लेकिन अब अगर वो 15 फुट तोड़ करके जाएगा वहाँ तो वो तो बाघ हो जाएगा, वो तो बिल्ली थी पहले, उस तरह से आती थी, लेकिन अब हमारे पास बाघ आता है। बिल्ली को हैंडल करना हम लोग जानते हैं, बाघ को हैंडल करना नहीं जानते, उसके सामने सभी लोग मजबूर हैं और वो मरने के लिए बात है एक चीज़। और दूसरी चीज़ वो कि पानी तो जाता है, पहले पानी जाता था 1 फुट के लिहाज से वो चला जाएगा करीब 6 किलोमीटर तक, अब उसको 15 फुट के हिसाब से जाना है,
वो पानी वहाँ से निकल के जाएगा तो वो ज़्यादा दूर तक मार करेगा, ज़्यादा लोगों को अफेक्ट करेगा, और कोई भी तैयारी, कोई भी डिसास्टर मैनेजमेंट, कोई डिसास्टर रिस्क रिडक्शन उसका मुकाबला नहीं कर सकती। वो एक चीज़ है। और दूसरी बात यह है कि जब भी आप नदी के क्रॉस सेक्शन को देखेंगे तो हमेशा जो फाइन सिल्ट है, जो न्यूट्रिशियस सिल्ट है, वो ऊपर रहती है, और जैसे जैसे नीचे की ओर आते हैं उसका कोर्सनेस बढ़ती जाती। नदी के पेंदे में सबसे कोर्स बालू रहता है फ्लड प्लेन्स में, बाकी जगह तो पत्थर भी रहते होंगे। जब 15 फुट का बांध टूटता है तब पहले जो बालू नहीं जाता था अब हमारे खेतों में पहुँचता है। कोसी में आपने देखा होगा, जो लोग गए होंगे 2008 में, कितनी दूर तक बालू पड़ा हुआ था। 1978 में दामोदर और बाकी नदियों ने क्या हाल कर दिया था बंगाल का। और उस बालू को हटाने का एक ही उपाय है कि फिर उसके अपस्ट्रीम में भविष्य में कभी वो बांध टूटे और इस बालू को उठा करके ले जाए, क्योंकि कोई एक्सकवेटर या छः फुट का अगर बालू पड़ा हुआ है कहीं, हमारे यहाँ सुपौल ज़िले में अभी भी है, उस बालू को लेकर के आप कहाँ जाएंगे, किसके ऊपर डालेंगे? तो वो एक समस्या है जो कि हमारी मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने हमको गिफ्ट में दिया है कि हमने तुम्हारी नदियाँ बांध दी, अब इसको भुगतो। तो मिश्रा जी, समय का अभाव है, मुझसे अगर आप सवाल पूछेंगे तो समय का अभाव नहीं बताएंगे मुझे। मैं क्या करूं, मेरे भी बंधन है। नहीं तो अगर आप मुझसे कहेंगे तो आई एम ऑफ, कोई दिक्कत नहीं। आई वुड रादर दैट वी टेक वन और टू मोर क्वेश्चंस, इफ देयर आर एनी प्रेसिंग क्वेश्चंस, किसी का बहुत जरूरी कोई सवाल है। चलिए, सारी नदियाँ जो शहर में बहती है उसमें रवाइन का इम्पोर्टेंट बिल्कुल चला गया है। दे नेवर थॉट ऑफ इम्पोर्टेंट ऑफ रवाइन्स, कि उसको भरा जा रहा है, वो नदी का हिस्सा ही नहीं गिना जा रहा है। सौभाग्य से जिन इलाकों में हम लोग काम कर रहे हैं वहाँ रवाइन्स नहीं हैं, वो शुद्ध नदियाँ हैं, एनक्रोच करती हैं और चली जाती हैं। लेकिन एक चीज़ आप, मैं ज़रूर इस वक्त पर कहूँगा कि हमारे जो ब्रिजेस बने हैं उन्होंने नदियों को चौपट किया है, संचार व्यवस्था को तो ज़रूर बढ़ाया है, लेकिन क्योंकि जहाँ वो नदी 3 मील में बहती थी या 4 मील में बहती थी या 2 मील में बहती थी, उसको हमने संकुचित करके 1500 मीटर 1800 मीटर या इन सब में सीमित कर दिया हुआ। उसकी वजह से नदी के अपस्ट्रीम, ब्रिज के अपस्ट्रीम में पाउंडिंग है और डाउनस्ट्रीम में इरोशन है, क्योंकि उसकी वेलोसिटी बढ़ जाती है, और उसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त चेंजेज आए हैं डाउनस्ट्रीम में और अपस्ट्रीम में दोनों में। कहीं गड्ढे खुंदे हैं और कहीं नदी ने पाटा है। तो वो जो हमारे रवाइंस हैं वो उसी टेम्परेरी फेज़ के हैं जिसको कि नदी हर साल धोती है, लेकिन क्योंकि वो सीमित इलाके में है इसलिए उतना वो उस शक्ल में दिखाई नहीं पड़ता है। लेकिन जितने भी इंटरवेंशन हैं हमारे, जहाँ भी हमने नदियों को संकुचित किया है वहाँ उसके फ्लड प्लेन्स में और एम्बैंकमेंट्स के बीच में खासकर ये चीज़ें देखने में आईं।